नमस्कार मु प्रशांत आउ एक नुआ वीडियो रे आपन को स्वागत करछि फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स आज का वीडियो रे आमे जानिबा ट्रैक्टर जंक्शन एप्लिकेशन विषय रे। यह एक एप्लिकेशन जो माने नुआ ट्रैक्टर किनिबा पई किबा यूज ट्रैक्टर यानी सेकेंड हैंड ट्रैक्टर किनिबा पई चाहउछंती ता पई सबटु बेस्ट एप्लिकेशन फ्रेंड्स ट्रैक्टर जंक्शन बोले एप्लिकेशन रही। आपण को मोबाइल रे आपण प्ले स्टोर ऑप्शन जाइए टाइप करेंगे ट्रैक्टर जंक्शन लिखिकी आप सर्च करेंगे फ्रेंड्स। सेठी आप अलरेडी मुझे इनस्टॉल करने तो आप दयाकोरी इनस्टॉल करने भल रेटिंग एप्लिकेशन रही। जेहेतु मत एप्लिकेशन टी बहुत भल लगे मुझे चिंता कली कि आप इनफर्मेशन टी आपको जनवाई फ्रेंड्स। तो देखो से ओपन करना ओपन कला प्रथम आम यूजर लॉगिन करने पड़ता है। तेणुक आप जेहेतु न्यू तो आप रजिस्टर करेंगे आप मोबाइल नंबर देते मोबाइल नंबर देकी गोटे ओटीपी आप सेंड करने पड़ो फ्रेंड्स। तो ओटीपीटा आप जो नंबर देते फ्रेंड्स से नंबर को आप ओटीपी आसो। प्रथम कथा आपंकर ओटीपी आसला तो आप ओटीपी एठार एंटर करने फ्रेंड्स। एंटर करके सबमिट करने सबमिट कलापर देखो आपंकर मोबाइल स्क्रीन रे ये टाइप गोटे इंटरफेस ओपन हो फ्रेंड्स। तो इंटरफेस टी ओपन हो गला आपन फ्रेंड्स ये देखिपारे तो ट्रैक्टर डिटेल्स देखिपारे नुआ ट्रैक्टर पुराना ट्रैक्टर कि आपड़ जदि ट्रैक्टर को सेल करने चाहते यानी बिक्री करने चाहते फ्रेंड्स यही एप्लिकेशन सहजरे आपण ट्रैक्टर को आप बिक्री करेंगे फ्रेंड्स। तो देखो ये विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही फ्रेंड्स न्यू ट्रैक्टर ओल्ड ट्रैक्टर सेल ट्रैक्टर तापर विभिन्न प्रकार कंपनी ट्रैक्टर ब्रांड रही। तो जो कौन से ब्रांड आप किनापी चाहते नुआ आ पुराना से अनुसार आप सिलेक्ट करके आप देखिपारे आप ट्रैक्टर वैल्यू जानीपर केते टंका ट्रैक्टर प्राइस रही आप से अनुसार फाइनल करके सेठी आपनकर कॉल ऑप्शन रही है डायरेक्ट कांटेक्ट करके आप डिटेल्स बुझीपारे फ्रेंड्स से अनुसार आप परचेस करेंगे। आउ गोटे बड़ जिन फ्रेंड्स एप्लिकेशन आपको फ्री डेलीवरी रही फ्रेंड्स। ठीक अच्छे ए ट्रैक्टर परचेस कर घर तक आप गाड़ी डेलीवरी हो फ्रेंड्स। ठीक अच्छे तो यही टाइप इनफॉरमेशन रही फ्रेंड्स। यहाँ कौन सी प्रमोशनल वीडियो नहीं आपण सूचना मुझे वीडियो को तैयारी करा जोटा कि मत बहुत भल लगे ये ट्रैक्टर यूँ सब इनफॉरमेशन आप घरे बसी मोबाइल फ्रेंड्स जानीपारे। जदि फ्रेंड्स आप चाषी अच्छा तो डेरी नक आपड़ी किसी सेकेंड हैंड ट्रैक्टर परचेस करने चाहते डिटेल्स जानापी चाहते तो यही एप्लिकेशन जरिए आप प्रॉपर्ली इनफॉरमेशन जानीपारे फ्रेंड्स। ठीक अच्छे तो से आपंकर मेनू रे गला विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही फ्रेंड्स ताकू आप यूज करके आहरी इनफॉरमेशन यही एप्लिकेशन जरिए आप जानीपारे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आज एति जदि वीडियो नुआ अच्छा दयाकोरी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आगो ये टाइप वीडियो पाइबा। थैंक यू।